आपको नौका विहार का द्वितीय भाग पढ़ाने जा रहे हैं। जा पहुंची चपला बीच धार, छिप गया चांदनी का कगार, दो बाहों से दूरस्थ तीर धारा का कृश कोमल शरीर, आलिंगन करने को अधीर। चपला यहाँ नौका के लिए आया है। जब नाव जो है बीच धारा में पहुंच गई तब उस समय छिप गया चांदनी का कगार, जो चांदनी दिख रही थी दोनों किनारों पर वो गायब हो गई और दोनों किनारे ऐसे लग रहे थे जैसे कृश कोमल शरीर, जो गंगा का कोमल दुबला पतला शरीर है उसको आलिंगन करने के लिए दोनों किनारे जो है बाहें फैलाए हुए उसकी आलिंगन करने के लिए अधीर हैं। अति दूर क्षितिज पर बिटव माल लगती भूरेखा सी अराल, अपलक नभ नील नयन विशाल, माँ के उर पर शिशुसा समीप, सोया धरा में एक दीप उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप। अति दूर क्षितिज पर दूर दूर जो पेड़ों की पंक्तियां धरती के ऊपर दिखाई दे रही थीं, उनकी छाया जो है गंगा में ऐसी लग रही थी जैसे अनंत का आकाश का जो है आँखों की भौहें हैं। और उसके विशाल नयन जो अपलक नभ नील नयन विशाल, जो उसके विशाल नयन हैं उनकी भैयों की तरह दिख रहे थे। माँ के उर पर शीर्षा समीप, सोया धरा में एक दीप, और वहीं पास में एक दीप था जो जिसकी छाया भी ऐसा लग रहा था कि वो सो रहा है। कोई छोटा शिशु है जो अपनी माँ के हृदय से लगकर सो रहा है और उससे उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप, और उससे टकरा टकरा कर लहरें बार बार लौट लौट कर आ रही हैं। वो कौन विहग, वो कौन पक्षी है? क्या विकल को, क्या कोई अपनी कोकिल से बिछड़ने के कारण विकल व्याकुल है? उड़ता हरने निज विरह शोक, जो अपने शोक को मिटाने के लिए विरह अग्नि को मिटाने के लिए अपनी कोकी को, अपनी छाया को ही अपनी कोकी समझकर बार बार देख रहा है। पतवार घुमा अब प्रस्तुन भार, नौका घूमी विपरीत धार, डंडों के चल करतल पसार, भर भर मुक्ता फल फेन फरार, बिखराती जल में ताल हार, चांदी के सांपों सी रलमल नाचती राशियां, जल में चल रेखाओं से खींचती सरल। पतवार घुमा अब प्रस्तुन भार, जब हम गंगा की धारा में पहुँच कर बीचों बीच में पहुँच गए तो गंगा के अथाह जल में जो हमारी नौका का भार बहुत कम हो गया और विपरीत धारा की ओर हम डंडों के चलाने से जो है बहुत अधिक झाग उठने। डंडों के चल करतर पसार, जो डंडे रूपी हथेलियाँ थीं उनसे जो विपरीत धारा में चलने के से जो हलचल हो रही थी उनसे ऐसा लग रहा था कि बहुत सारे मोती झाग के रूप में मोतियाँ लग रहे थे और तारे रूपी मोतियों के हार को उन्हें तोड़कर उन्हें जल में बिखरा रही है। चांदी के सांपों सी रलमल नाचती रेशमियाँ, जल में चल रेखाओं से खींच तरल तरल, और पतवारों के संचालन से शांत जल में लहरें उठ रही थीं जो चांदी के सांपों के समान आगे को रेंगती हुई लगती थीं। लहरों के कारण चंचल जल में चांदी के सांपों सी रलमल नाचती रश्मियाँ, जल चल रेखाओं सी खींच तरल सरल, लहरों की लतिकाओं में खींच सौ सौ शस सौ सौ उड्डयन, झिलमिल फले फूले जल में फेनिल, अब उथला सरिता का प्रभाव लग्गी से ले सहज था, हम बढ़े घाट को सोसा। चांदी के सांपों सी रत्न, जो चांदी के सांपों की उनकी लहरें जो हैं चांदी के सांपों की तरह आगे की ओर बढ़ती हुई लग रही थी और एक एक लहर में जो है ऐसा लग रहा था कि इस एक एक लहर में एक एक चंद्रमा सौ चंद्रमा के समान, और एक एक तारे जो है उड्डयन कहते हैं तारों को, सौ तारों के समान दिखाई दे रहे थे और लग रहा था कि कोई लता जो है अपने बढ़िया फल और फूलों से खिली हुई है। अब उथला सरिता का प्रवाह लग्गी से ले सहज था, हम बड़े घाट को सोसा। लहरों के कारण जो झाग उठ रहा था उससे क्या लग रहा था कि चंद्रमा सौ चंद्रमा बनकर तथा एक एक तारा सौ तारे बनकर सुशोभित हो रहे हैं, मानो लहरें अपने स्थित घाट की ओर चल पड़ने के लिए बेताब हैं। किनारे की ओर बढ़ते हुए जल की लहरें इस प्रकार लग रही थी मानो कि वो चांदी के सांप जा रहे हैं। और जब हम वो नदी के किनारे पहुँचे तो बड़ी बड़ी लग्गियों से जो है पानी की थाह नापी जाने लगी कि पानी कितना पानी रह गया है, और हम घाट की ओर खुशी खुशी आगे की ओर बढ़ने लगे।
ज्यों ज्यों लगती नाव पार, उर्मे अलोकित शत विचार, उर्मे अलौकित शत विचार ज्यों ज्यों लगती नाव पार, उर्मे आलोकित शत विचार। इस धारा सी जग क्रम शाश्वत, इस जीवन का उद्गम शाश्वत है, गत शाश्वत संगम। यहाँ पर जैसे ही कवि जो है नाव के किनारे पहुँच जाता है तो उसे शाश्वत जीवन की बात याद आने लगती है और वो बहिर्मुखी से अंतर्मुखी हो जाता है। ज्यों ज्यों लगती नाव पर, जैसे जैसे कि उसकी नाव किनारे आ जाती है, उसके हृदय में अनेकों विचार आने लगते हैं। इस धारा सी जग का क्रम, जैसे ये धारा है वैसे ही जगत का, इस संसार का भी नियम है। शाश्वत इस जीवन का उद्गम, ये जीवन का उद्गम उत्पन्न होना भी शाश्वत है, सदा ही रहने वाला है। और शाश्वत है गत का शाश्वत संगम, और इस बार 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 मिलना और बार बार बिछुड़ना ये भी जो है निरंतर रहने वाला है। शाश्वत नभ का नीला विकास, और ये आकाश सदैव ही रहने वाला है। और शशि की जो चांदनी की मुस्कान है वो भी सदा ही रहने वाली है। और शाश्वत लघु लहरों का विलास, और ये लहरों का जो विलास है, लहरें जो आपस में खेल रही हैं वो भी शाश्वत है। हे जग जीवन के कर्णधार, हे ईश्वर जग को, इस संसार को बनाने वाले, चिर जन्म मरण के आर पार, ये जीवन और मरण के समान ही ये नौका, जैसे हम गए और वापस आ गए, वैसे ही जीवन में हम बार बार जन्म लेते हैं और बार बार मरते हैं, फिर जन्म लेते हैं, बार बार मरते हैं, ये भी जो है शाश्वत है। आज जीवन शाश्वत जीवन का नौका विहार के समान ही हमारा ही जीवन भी ये शाश्वत है। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, जो ये ज्ञान था उसको मैं भूल गया था। आज मैं नौका विहार के द्वारा पुनः मैंने उस ज्ञान को प्राप्त कर लिया है, और जीवन का वो शाश्वत प्रमाण करता मुझको अमृत दान। और उस जीवन के सत्य को मैंने जान लिया है कि आत्मा अमर है। जीवन ही बार बार जन्म लेता है और बार बार मृत्यु होती है, लेकिन आत्मा अमर रहती है सदैव, इसलिए हम भी सदा ही अमर रहते हैं। यहाँ पर नौका विहार समाप्त होता है। धन्यवाद।